दोस्तों एक बार फिर से आपको इस वीडियो में बहुत ही बेहतरीन खांसी की सिरप आस्था कैंड एलएस के बारे में जानकारी देने वाला हूं। उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों आपको मैं बता दूं, ये कोला फ्लेवर में अवेलेबल है, शुगर फ्री है, मैनकाइंड कंपनी द्वारा तैयार किया जाता है और 100 ml सिरप की कीमत 93 रुपये 50 पैसे है। दोस्तों इसमें 3 दवाइयाँ होती हैं जिसमें लिबुसॉल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सिल और गुम्फिनसन का कॉम्बिनेशन होता है। ये बलगम वाली खांसी में बहुत असरदार साबित होता है और साथ ही साथ जो आपकी नाक में बलगम जम जाती है या फिर श्वास नलिका में जो बलगम जम जाती है और फेफड़ों में जो बलगम जम जाती है उसको बाहर निकालने में बहुत मदद करता है और जो सांस लेने की जो समस्या है उससे भी छुटकारा दिलाता है, क्योंकि ये एलर्जी कफ का बहुत बेहतरीन सिरप है। दोस्तों जानकारी सही लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।